गाड़ी स्टार्ट करके मैं आपको इसका इंजन का साउंड सुनाता हूँ, कितना ज़्यादा ओवर साउंड आ रहा है इसके अंदर से। आपने सुना कितना ज़्यादा इसमें से साउंड आ रहा है। ऐसा लग रहा है कि इसका इंजन बहुत ही ज़्यादा आवाज़ कर रहा है अंदर से, पर इंजन के अंदर से कोई आवाज़ नहीं आ रही। जो आवाज़ है वो साइड में हमारा एडजस्टर लगा रहता है, जो हमारी बेल्ट चलती है फैन बेल्ट, उसको एडजस्ट करता है, उसके बेरिंग की ये आवाज़ है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये बेरिंग रहता है, इस तरीके का बेरिंग रहता है जो आवाज़ कर रहा है, बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुका है। तो इस बेरिंग को हमें चेंज करना पड़ेगा, तभी ये प्रॉब्लम सॉल्व होगी। तो अगर आपकी गाड़ी में भी इस तरीके का ओवर साउंड आ रहा तो एक बार इस बेरिंग को ज़रूर चेक करवा लें। छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।